Hello students, welcome to the chapter 2 of Highway Engineering, and this is the subject of Diploma in Civil Engineering, and we will start the lecture. Chapter 2 consists of the geometrical design. So geometrical design, what geometrical design tell us? It tell us that whatever the road features are, whatever the visible features, like in this figure you can see here are road width, there is some spacing, there is a curve, and so many things. So whatever visible feature you have, it comes under geometrical design. So we will discuss one by one what kind of geometrical design we are talking about. So in geometrical design, there are some elements, mostly one by one we will discuss. Why there is a need of geometrical design? First is maximizing the comfort. As a human being, we need comfort when we are riding or when we are going into the road. We need a lot of safety requirements we have, and we want smoothness of the ride. So if the geometrical design is very proper, then it maximizes the comfort. And second is, it enhances the safety. Whether we have constructed proper width, proper turning, and proper design we follow, the safety is ensured through that. And after that, we will see that there is also the matter of economies. Because if we have enough fund, we can add more facility to the road. So economy of facility is also important. And next is environmental impact. So whether environmental, like rainfall or any other issues, like so many heat or any other things. So it is also included in the geometrical design, and these factors make geometrical design more better. So after that, what are the elements that are included in geometrical design? First is cross-sectional element. So whatever, when we see a road and we cut it through the cross-section part, what are the elements we see? So these are the elements we will design, and we will see further what are the cross-sectional element we have, and one by one we will talk about that. Second is side distance. Visibility is very important on the road. When you are moving in the road and the vehicle coming from other direction is not visible to you, any obstruction is not visible to you, or you don't have enough sight visibility, so there will be problem for you to move ahead. So side distance is very important, and in geometrical design we also consider that the side distance element. And if we talk about horizontal alignment, we are moving in a horizontal direction. Sometimes there is a turn, or there is some other things happen. So for that, horizontal alignment is very needed. So we will discuss about more about what are the horizontal alignments we have. And next is vertical alignment. Vertical alignment, when we are moving into vertical direction, mostly in hilly areas, when we climb, or when we move towards the hilly portion, then there is a vertical distance. You can see the gradients we are riding upward. So for that, vertical alignment is also needed. So we will discuss what are the things included in vertical alignment. Next is intersection elements. When two or three or four roads are meeting together, so we call it intersection. So how can we manage intersection is also included in this. The first cross-sectional element is the cross slope or camber. When we see like there is a road and the rainfall occur on that road, so you will see that the water that comes over the road, if it will be accumulated, then there will be problem to the road surface also, to the layers of the pavements also. So what is the solution for that? The solution for that is a cross slope or camber. We will see, like this is a diagram you can see. The center portion is raised a little bit, then the side corners,
The purpose is whenever the rainfall comes into that road, due to this slope, that sideways slope we are seeing, due to that slope, the rainfall goes sideways and after that it goes into the rains. So it is the benefit of the camber. So we can see that what is the importance of the camber to prevent the entry of surface water into the subgrade soil. So we know that there is a lot of layer on road, like we have seen the construction, there is a layer of soil, there is a layer of aggregate, there is a layer of bituminous concrete. So in every layer, the penetration of water is very harmful. If it reaches down to the subgrade, the road settle. And after that we will see that the road is deteriorated, and when the water enters into the bituminous pavement, it causes stripping, like it removes the layers. So we can see also, like, the when there is a lot of water somewhere, and we can see that there is a lot of damage, the broken road, we can see that in that point. So for there is a reason also, like if there is a slippery road or surface like that, there is a chances of we can see that there is chances of skidding. So for that there is also need of removing the water fast from the road. So for that, what we can do, if we want to remove the water from the road, there should be a level difference from the center to the end. The reason of that level difference is we don't want to accumulate the water at the center. We want to remove all the water from center to the sides. So we will discuss in cross sections also how the water moves and how it reaches to the drains. So this is a table that is very important if you are going for SSC JE preparation. This table is very important for different types of bituminous road and different types of pavement. You can see that there is a lot of changes in the slope. So first is for heavy rainfall. The first table is like for heavy rainfall and CC pavement, we have 2% of camber. यानी जो slope हम provide कर रहे हैं वो 2% है heavy rainfall के केस में, और यही light rainfall के केस में 1.7% हो जाता है. यानी कि जहाँ पानी के chances कम हैं आप देखेंगे वहाँ पर आपको कम slope देखने को मिलता है. यहाँ थोड़ा सा table में because of the format थोड़ा सा इधर उधर हो गया है, but I will tell you, जैसे bituminous surface में 2.5% है when there is a heavy rain. हैवी रेन होगा तो ज़्यादा स्लोप होगा, और वही 2% है जब रेनफॉल थोड़ी लाइट है. तो अलग अलग रीज़न के हिसाब से, क्योंकि हमें पता है जहाँ ज़्यादा बारिश होगी हमको वहाँ पे ज़्यादा कैम्बर प्रोवाइड करना होगा, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा चांसेस होंगे एक्यूमुलेट होने के पानी के, तो इसको रिमूव करने के लिए ज़्यादा कैम्बर चाहिए. जहाँ कम होगा वहाँ कम कैम्बर चाहिए. दूसरी चीज़, अलग अलग लेयर के हिसाब से हमको अलग अलग कैम्बर देना होगा. तो यहाँ भी आप देखें, जैसे सीसी पेमेंट है तो इसमें क्या होगा कि ऑलरेडी वाटर का पेनिट्रेशन कम होता है, तो इसमें हम कम प्रोवाइड कर रहे हैं, बिटुमिनस में भी कम प्रोवाइड कर रहे हैं. तो जैसे जैसे जहाँ जहाँ वाटर पेनिट्रेशन होने के चांसेस ज़्यादा होंगे अलग अलग लेयर्स के हिसाब से, तो उसमें भी हम कैम्बर अलग अलग तरीके से देते हैं. जैसे कि मिट्टी में देखें तो मिट्टी में अगर वाटर रहता है तो डैमेज होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं अर्थ रोड में, इसलिए यहाँ पर कैम्बर ज़्यादा दिया जाता है. तो इस तरीके से एक टेबल है जिसके थ्रू आप एनालाइज कर सकते हैं. सो टाइप ऑफ कैम्बर देखें, डिफरेंट शेप्स वी हैव, लाइक पैराबोलिक, और वी कैन सी द स्ट्रेट लाइन और ट्रायंगुलर काइंड ऑफ थिंग. एंड आफ्टर दैट वी विल सी दैट देर इज़ अ कम्बाइन, लाइक स्ट्रेट एंड पैराबोलिक मिक्स. तो अलग अलग कैम्बर प्रोवाइड करने का अलग अलग रीज़न है. जैसे कि कई बार ऐसा होता है कि फॉर फास्ट मूविंग व्हीकल कुछ चीज़ें कंफर्ट में नहीं रहती हैं, जो व्हीकल बहुत फास्ट मूविंग करते हैं और एकदम बीच से मूव कर रहे हैं, उनके लिए कुछ टाइप के कैम्बर नहीं कंफर्टेबल होते हैं. जो बहुत स्लो मूविंग कर रहे हैं और एकदम कॉर्नर में मूव कर रहे हैं, तो उनके लिए कुछ टाइप के कैम्बर
नहीं कंफर्टेबल रहते हैं, तो दोनों को कंबाइन तरीके से यूज़ कर सकते हैं, जो भी सुटेबिलिटी हो उस अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आता है विड्थ ऑफ पेमेंट, पेमेंट की विड्थ किस हिसाब से रखी जाए। अगर हम खुद ही थोड़ा सा एनालाइज़ करें तो हमको जो रोड की चौड़ाई है वो कितनी रखनी है, वो इस हिसाब से हम डिसाइड करते हैं कि हमारा जो मैक्सिमम साइज़ का जो व्हीकल है वो उस पर आ जाए, और उसके बाद भी ऐसा ना हो कि वो व्हीकल एकदम कॉर्नर पर है, थोड़ी सी स्पेसिंग बची रहे, इस हिसाब से हम विड्थ डिसाइड करते हैं इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट सिंगल लेन। सो फॉर सिंगल लेन रोड वी कैन सी दैट देर इज़ अ विड्थ ऑफ द व्हीकल वी कंसिडर दैट 2.5 meters। अब इससे ज़्यादा विड्थ के व्हीकल आई डोंट थिंक कि होते होंगे, और होते होंगे तो बहुत रेयर होते होंगे। सो IRC ने जो रिकमेंडेशन दिया है मैक्सिमम विड्थ का व्हीकल लेना, और उसके साथ साथ क्लियरेंस प्रोवाइड करना है व्हेन वी आर मूविंग इनटू द रोड। तो चाहे हम जितना भी प्रिकॉशन ले लें, वी कांट मूव लाइक स्ट्रेट, तो थोड़ा सा क्लियरेंस भी ज़रूरी है। तो इस हिसाब से इन्होंने विड्थ डिज़ाइन की है। सिंगल लेन के लिए IRC का जो रिकमेंडेशन है वो है 3.75 meters, और डबल लेन के लिए 7 meters, डबल लेन विद रेस कर्व 7.5, और मल्टी लेन के लिए 3.5 पर लेन। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट के लिए डिफरेंट डिफरेंट है। अगर वही 2 lane आ जाती है तो दो व्हीकल को साथ में चलना है तो स्पेसिंग भी चाहिए, और साथ में दोनों के बीच की स्पेसिंग और साइड की स्पेसिंग, उस हिसाब से उन्होंने विड्थ डिसाइड की है। विड्थ बहुत सोच समझ के फॉर सेफ्टी रिक्वायरमेंट फॉर ईजी मूवमेंट डिसाइड की जाती है, इसीलिए IRC इसको रिकमेंड करता है अलग अलग लेन के लिए अलग अलग, जिसको हमको याद रखना है। इस तरीके से यहाँ पे मल्टी लेन रूट्स देख सकते हैं। नेक्स्ट इज रोड मार्जिन्स। रोड मार्जिन्स में बेसिकली वी कंसिडर ऑल द क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट ऑफ द रोड। सो फॉर दैट वी कैन सी दैट देर इज़ अ कैरिज वे। कैरिज वे इज़ द विड्थ ऑफ रोड वट वी हैव रेड बिफोर, लाइक अभी की जो रोड की चौड़ाई है वो कितनी होनी चाहिए फॉर सिंगल लेन, जैसे हमने देखा 3.75, और इस तरीके से हम आगे बढ़ रहे थे। तो कैरिज वे की विड्थ के बाद जो SS करके लिखा हुआ है, दैट इज़ शोल्डर पार्ट। सो एक तो पोर्शन होता है जिसमें हमारे व्हीकल चलने के लिए बने होते हैं, जिसको हम कैरिज वे या पेवमेंट कहते हैं, और फिर उसके बगल में थोड़ी थोड़ी स्पेसिंग प्रोवाइड रहती है कई बार पैदल चलने के लिए या ऐसे भी। उसका पर्पस क्या होता है कि ये रोड को स्टेबिलिटी और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए किए जाते हैं, इनका नाम होता है शोल्डर। तो रोड के जस्ट बगल की जो स्पेसिंग होती है उसको हम शोल्डर कहते हैं। और आप रोड बहुत ध्यान से देखेंगे तो शोल्डर के बाद आपको एक तरीके की ड्रेन दिखाई देगी, या हर रोड पर आप देखेंगे वो कवर्ड होती है, और बीच बीच में कुछ कुछ जगह पे ओपन होती है। उस ड्रेन में क्या होता है कि व्हेन वी प्रोवाइड स्लोप कैम्बर, व्हेन वी प्रोवाइड कैम्बर और स्लोप, दैट वाटर गोज इनटू दैट ड्रेन। सो फॉर दैट ड्रेन इट इज़ इजी टू कैरी वाटर एंड ट्रांसफ़र द वाटर फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। तो ऐसा ड्रेन हम बनाते हैं। तो यहाँ पे आपको ड्रेन भी दिखाई दे रही है जो साइड में डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपको दिखाई दे रही है। एंड द कैरिज वे प्लस शोल्डर पार्ट इज नोन एज रोड वे। तो अगर कैरिज वे में शोल्डर को जोड़ देते हैं उसको हम बोलते हैं रोड वे। और फिर हम जिसमें ड्रेन्स यानी नालियाँ और साथ साथ में और मार्जिन्स इंक्लूड करते हैं उसको हम बोलते हैं राइट ऑफ वे, यानी इतने रास्ते का जो है वो हमें अधिकार है। जब भी हम रोड बना रहे हैं तो इतना हमारा पार्ट है, उसी को हम रोड मार्जिन्स कहते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट लाइंस तैयार कर दी जाती है इस हिसाब से कि या डिफरेंट डिफरेंट रोड्स को देखते हुए। नेक्स्ट इज विड्थ ऑफ फॉर्मेशन। विड्थ ऑफ फॉर्मेशन हमने देखा है कि हम क्या कर रहे हैं, इसमें कैरिज वे प्लस शोल्डर कर रहे हैं, दोनों को मिला के कितना आना चाहिए उसको हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं। और उसके बाद राइट ऑफ वे, जैसे हमने देखा इंक्लूडिंग ऑल द बाउंड्रीज, हम देखते हैं कि राइट ऑफ वे, तो राइट ऑफ वे का पर्पस यही है कि हम थोड़ा सा हमारा रोड की मार्जिन कहाँ कहाँ तक है हम उसको डिसाइड कर देते हैं। मार्जिन से पर्पस ये है कि एक ऐसा पोर्शन हम डिसाइड कर लेते हैं कि यहाँ तक हमारी रोड आएगी, इसके बाद कुछ लाइन्स है, कंट्रोल लाइन्स है, बिल्डिंग लाइन है। बिल्डिंग लाइन वो लाइन है जहाँ तक हम मतलब बिल्डिंग की लिमिट है, यानी इस लाइन के आगे बिल्डिंग्स नहीं बनाई जा सकती।
और कंट्रोल लाइन ऐसी लाइन है जिसके आगे कुछ उस टाइप की बिल्डिंग्स नहीं बनाई जा सकती, लाइक हॉस्पिटल या कुछ ऐसी कॉम्प्लिकेटेड बिल्डिंग जिसको डिमोलिश करना मुश्किल हो। तो इस तरीके से रोड को, क्योंकि फर्दर फ्यूचर एक्सटेंशन की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए काफ़ी एरिया हम एक्वायर करते हैं और प्रपोज्ड भी करते हैं कि इसमें हम आगे रोड बना सकते हैं। उसके बाद रोड मार्जिन्स में अलग अलग तरह की चीज़ें हैं, क्योंकि अलग अलग फीचर्स ऑफ रोड के लिए या अलग अलग प्लेसेस के लिए वी विल सी दैट देयर आर डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ थिंग्स एंड वी शुड नो, लाइक देयर इज़ अ शोल्डर, शोल्डर इज़ अ स्पेस बियॉन्ड द पेवमेंट एंड आफ्टर दैट समटाइम्स देयर इज़ अ पार्किंग लेन ऑल्सो एंड देयर इज़ अ फ्रंटेज रोड ड्राइव वे, वी विल सी वन बाई वन वॉट इट इज़। सो शोल्डर इज़ द साइडवे पोर्शन ऑफ द रोड एंड आफ्टर पेमेंट इट कम्स एंड द मिनिमम विड्थ फॉर हाईवेज इट इज़ लाइक 2.5 meters एंड द क्रॉस स्लोप शुड ऑल्सो गिवन टू द शोल्डर ऑल्सो बिकॉज इट गोज़ इन टू द ड्रेन। तो पेमेंट होता है, पेमेंट के बाद शोल्डर होता है, शोल्डर के बाद नाली होती है, तो इसमें भी क्रॉस स्लोप दिया जाता है और जो क्रॉस स्लोप हमारी मेन रोड के कंपैरिजन में थोड़ा सा अलग होता है। ट्रैफिक सेपरेटर या मीडियन की बात करें तो एक ट्रैफिक को, यानी एक साइड से कोई ट्रैफिक जा रहा है और कोई दूसरे साइड से ट्रैफिक आ रहा है, तो इस ट्रैफिक को अलग करने के लिए सेपरेटर्स बनाए हो जाते हैं। सेपरेटर्स कई बार लाइन्स के फॉर्म में बन सकते हैं, यू विल सी अ सिंगल लाइन जिसमें एक लाइन में जो है इनकमिंग और आउटगोइंग साइड में व्हीकल जा रहा है अलग अलग लाइन में, या तो कई बार ऐसा होता है कि हम लाइक फ्रॉम कंक्रीट वी मेड मीडियन और कंस्ट्रक्ट मतलब वाइड सेपरेटर, सो द वाइड सेपरेटर आर कॉल्ड मीडियंस। सो डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ सेपरेटर वी हैव फॉर सेपरेटिंग द डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ ट्रैफिक या टू वे ट्रैफिक। सो वी कैन सी दैट समटाइम्स देयर इज़ अ सेपरेटर इज़ वेरी लार्ज, समटाइम्स सेपरेटर इज़ अ थिन लाइन, सो वेदर द सेपरेटर इज़ देयर इज़ अ डिफरेंट डिफरेंट नेम्स, लाइक फॉर इफ द विड्थ इज़ मोर देन वी विल कॉल इट अ मीडियन एंड इन हाईवेज और एक्सप्रेस वे वी विल सी द मीडियंस। कर्ब्स आर द रेजिंग बियॉन्ड द रोड, like sometimes you will see that there is a road, end of the road, and after that you will see the curbs, so this is also for supporting the pavement sometimes, and it can also be used as a parking or something like that, and there is a different kind of curve and there is a height also, like kahi jagah pe humko bahut kam height ke curb dikhte hain, तो उसमें हम क्या कर सकते हैं, व्हीकल आराम से जो है एक साइड से दूसरे साइड पे जा सकता है, यानी जैसे पार्किंग करना हो या हमको एक लेन से दूसरे लेन में जाना हो और लेन मोस्टली जो पेडेस्ट्रियन के लिए लेन बनाई जाती है उसमें जाना हो, और सेमी बैरियर में है, थोड़ा सा बैरियर होता है और हाइट थोड़ी सी ज़्यादा होती है और बैरियर थोड़ा ज़्यादा होता है, और उसकी जो हाइट होती 15 centimeters के अबव होती है, बैरियर टाइप में और ज़्यादा हाइट होती 20 centimeters, और इसका पर्पज़ ये होता है कि हम दूसरे साइड ना जा सकें, यानी जहाँ भी पार्किंग अगर रखी है हम ना जा सकें, इससे पार्किंग रखी नहीं जाती है, और सबमर्ज जो होते हैं वो ज़मीन के अंदर होते हैं। पर्पज़ इसका दो है, एक तो सपोर्टिंग, दूसरा जो है कि जो पार्किंग लेन है या उसमें मूवमेंट कर पाना। तो अभी हम डायग्राम देखेंगे इसका, तो इस टाइप के अलग अलग टाइप के कर्व आप देख रहे हैं जो बनाए जाते हैं रोड के एंड में जस्ट आफ्टर पेमेंट। नेक्स्ट इज़ पार्किंग लेन, सो समटाइम देयर इज़ अ लेन ऑन रोड, कई बार तो पार्किंग के लिए हम अलग से एरिया डिसाइड कर लेते हैं, वहाँ पे हम पार्किंग कर देते हैं या कर्व पे पार्किंग कर देते हैं, कई बार ऐसा होता है कि हम अलग से लेन ही बना देते हैं पार्किंग के लिए, तो उसको हम पार्किंग लेन कहते हैं और हम मार्किंग से उसको शो कर देते हैं। समटाइम्स देयर इज़ लाइक ट्रक्स वगैरह जो हैवी लोडिंग व्हीकल होते हैं जो रात में चलते हैं या कभी चलते हैं फॉर देयर रेस्ट, कुछ स्पेसेस पे ले वाइज बनाए जाते हैं, तो उससे होता क्या है कि वो वहाँ पे खड़ी रहती हैं और जितनी भी ट्रक्स हैं
जिससे हमारा मेन रोड का जो व्हीकल होता है वो बैरियर में नहीं आता। मान लीजिए हमको आगे जाना है और ट्रक बीच में खड़ी है तो हमारा रोड ब्लॉकेज हो जाता है, तो ब्लॉकेज की कंडीशन ना आ पाए इसलिए ले वाइज बनाए जाते हैं। और इसी तरीके से बस स्टॉप को देखने के लिए बस बेस बनाए जाते हैं ताकि बस वहाँ पर मूव कर सकें। कई बार ऐसा होता है कि हमें एक्सप्रेसवे पे चढ़ना होता है तो हमको मेन जो रोड कनेक्ट करती है एक्सप्रेसवे को नॉर्मल रोड से, तो उसको हम फ्रंटेज रोड कहते हैं। कई बार पेट्रोल पे जाने के लिए जो अलग से रास्ते बने होते हैं उनको हम ड्राइव वेज कहते हैं। समटाइम्स देयर इज़ अ साइकिल ट्रैक ऑल्सो ऑन द रोड, फुटपाथ और साइड वॉक, वी ऑल नो दैट। गार्ड रेल्स आर प्रोवाइडेड एट द एंड ऑफ द रोड फॉर प्रोहिबिटिंग द ओवरटर्निंग। कई बार ऐसा होता है किसी भी वजह से कि रोड की चौड़ाई एक मिनिमम है और साइड में ऐसा क्या हो रहा है कि व्हीकल किसी वजह से एकदम साइड में आ गया, और साइड में आ गया तो टर्निंग के चांसेस हो गए, तो उसको रोकने के लिए गार्ड रेल एक तरीके से सुरक्षा के लिए बनाए जाते हैं। और जब हम रोड फिलिंग में बनाते हैं या एम्बैंकमेंट में बनाते हैं तो वहाँ पे हमको स्लोप प्रोवाइड करना होता है, उसको हम एम्बैंकमेंट स्लोप कहते हैं। तो आज के लिए यहीं तक रखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक विल बी साइड डिस्टेंस इन न्यू लेक्चर।